क्या आपको बार बार सूखी खांसी आ रही है? अगर हाँ, तो आपका शरीर आपको चेतावनी दे रहा है। सूखी खांसी को हल्के में लेना आपकी सबसे बड़ी गलती हो सकती है। अगर खांसी 1-2 हफ्तों से लगातार चल रही है, तो यह सिर्फ मौसम का असर नहीं, बल्कि किसी अंदरूनी समस्या का संकेत भी हो सकती है। सूखी खांसी के आम कारण: मौसम में बदलाव, वायरल फ्लू का प्रभाव, गले में सूखापन, ठंडी चीजों का अधिक सेवन। अगर आप सूखी खांसी से परेशान हैं, तो मैक्सो हॉस्पिटल में दिखाएं। यहाँ विशेषज्ञ डॉक्टर सही जांच और प्रभावी उपचार के साथ आपकी परेशानी को जड़ से दूर करने में मदद करते हैं। आज ही अपना अपॉइंटमेंट बुक करें और सही इलाज शुरू करें। संपर्क करें 9386660075। पता: न्यू बिग्रहपुर, मिठापुर बस स्टैंड, पटना 8,01,000।